नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो, कसं काय, वॉडकम, वेलकम बैक टू आरटी एजुटेक यूट्यूब चैनल। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल के नोटिफिकेशन को ऑल कीजिए, क्योंकि हमारी सबसे पहले आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्दी ही पहुंचते रहे। आपने हमारे चैनल पर आपको नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो जैसे कि लेटेस्ट जॉब वैकेंसी, काउंसलिंग प्रोसेस, फॉर्म फिलिंग प्रोसेस, एडमिट कार्ड, रिजल्ट डेट, सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। और आपको जॉब वैकेंसी और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो अलग से ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी प्लेलिस्ट में हमने अलग से कॉलम बनाई है। आपको सिर्फ प्लेलिस्ट में क्लिक करना है और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो, टॉप कॉलेजेस, काउंसलिंग प्रोसेस, लेटेस्ट जॉब वैकेंसी वीडियो आप देख सकते हो डायरेक्ट। ठीक है, हम हमारे चैनल पर नई नई जॉब वैकेंसी डालते रहते हैं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे सपोर्ट कीजिए, प्यार कीजिए और देखते रहिए आरटी एजुटेक यूट्यूब चैनल। थैंक यू। हेलो गाइस, आज की जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे, एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग टेस्ट 2019 रिजल्ट आउट। 13,088 कैंडिडेट क्वालिफाई फॉर द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, डिटेल में देंगे। चलिए शुरू करते हैं। द स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हैज अनाउंस्ड द एचएससी कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल एग्जाम 2019 टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट ऑन February 28. The SSC CHSL 2019 result can be viewed on the SSC official website. About the 30,088 candidates have qualified as per the result to appear for the document verification. The schedule of conduct of document verification will be available on the respective website of regional officer of the commission shortly, said as statement of SSC. The commissioner has also asked the candidate to keep checking the website of the regional office of the commission for more update. The SSC has previously declared the SSC CHSL 2019 Tier 2 result 2019 on September 30, 2021. About the 28,508 candidates were made to attend the typing test as enough vacancy were not available for the DEO post. SSC will upload the details regarding the error percentage of candidate in the SSC CHL typing test on March 9, 2022. Candidate can the registration ID and password to login. The faculty will stay open only till March 31, said the commission. ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।